60,000 जो डन करा रहे हैं इस गाय का जी। थोड़ा भाई छोटे मोटे जो ना व्यापार वगैरह कर लेंगे, बहुत वड्डे नहीं। अस्सलाम वालेकुम, क्या चल दोस्तों, उम्मीद करना सारे कहते हैं। मैं मोहम्मद अहमद, तुसा देख रहे हो यूट्यूब चैनल देसी लाइफ। अल्लाह पाक फजल करम नाल व्लॉग करदा जी शुरू मोहम्मद मेहर दे नाल। रोज़ उन बेटे नाल व्लॉग शुरू होंदा है। तो गला दोस्तों मेरा जगह काफ़ी ख़राब है, तो तुहाडे गले गुले खराब होने तो टीके लवांदे, डॉक्टर को जांदे। साडा देसी इलाज है जी। अज गंढी चुकान लगे जी, गंढी आंदी पंजाबी च बोलते हैं, तो बैग चुकाने जी। सुहा आंदी ना जी चूल्हे की सुहा, ये होगी दोस्तों चुंडी भर ली सुहा दी। हम जानी सीधा गले दे विच, ते गले सैट हो जाए। ध्यान में चक वड़ देने। दोस्तों देसी तड़का, देसी इलाज जी खांसी का। तुस दवाइयां लैंदे हो, टीके लवांदे, साढ़े घर का जड़ा देसी इलाज सुहा आंदी ना गोई दी जी, उनदे नाल जड़ा गंढी चुकी दी ते खांसी वगैरह जी सही हो जाती। हुण जे गले की बारी आ गई ते तेल तूल लवाने बे जी सैट हो जाए। लो दोस्तों तेल तूल लवा ले गले ते गंढी भी चुकवा ली। हुण जेह्ड़े थोड़ी तबीयत सैट हो जासी, नाश्ता वगैरह बंद है। तो जनाब अज बाइक ते सफ़र भी करना आई, तो अज जेह्ड़े पंचर होई पई बाइक सुबह सुबह। देखे बिल्कुल टायर नाल लग्या पे, हालांकि टायर तुस देख रहे हो नवा टायर टूब आया है बाइक का, नवा टायर टूब है जी देख। लेकिन फिर जेह्ड़ा पंचर होई पई जी, इन्होंने जाने पंचर लगवा के आने पहले, रेड के लैके जाने पिंड दुकान ते पंचर वगैरह लगवाने, फिर जो वापस आके नाश्ता करके निकलेंगे जनाब। तो दोस्तों पहुँच आए जी पंचर वाली दुकान ते, दे दें की मसला मोटरसाइकिल में नवा टायर टूब क्यों पंचर हो गया, खुल रहा टायर जी। जी मोरा पंचर का पंचर लग रहा है जी। हम यह किल वजह दोस्तों टायर में, जिन्हें राती मेरी स्कूटर पंचर की थी। छोकरी बैली हसदा ही वीडियो बनाते पे जी। दोस्तों पंचर वगैरह बाइक में पंचर लवाया, इस टाइम निकलता पे जी 34 गिल्ला जो सफ़र करना सो करता ही कंप्लीट, उत्थे जाके व्लॉग अगला बनाने जनाब जी। दोस्तों पहुँच आए जी 34 गिल्ला। वेखना है जी बच्ची एक गां हैगी छोटी जी, क्या छोटी बच्ची जी। अंदर रेट रूट लवाना है जी। एक ने लाया 60-63 रेट लगे, तो बाकी हम सेल भी करनी, तो देखते हैं मजीद कज़न आरा को आए गां वेखना है जी। है वैट सोहनी माशाल्लाह, वैट माशाल्लाह सोहनी सोहनी नस्ल। केड़ी नस्ल हैगी? फ्रीजर नस्ल है। फ्रीजर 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 फ्रिज वाले भी नस्ल आंदियां ने, फ्रीजर नस्ल जनाब। एक भाई ना गल चल रही है इन्हां दी बच्ची दी, 63,000 रुपये मुल लग्या इन्हां दा, ते 60,000 जो डन करा रहे हैं इस गाय का जी। छोटी जी बच्ची है, गां वड्डी हो जाएगी जी फ्रीजर नस्ल दी। तो जो थोड़ा भाई छोटे मोटे जो ना व्यापार वगैरह कर लेंगे, बहुत वड्डे नहीं, सिर्फ छोटे डंगर दे छोटे छोटे बच्चों के ना गलबात जी कर ली थी वड्डे बंदे ना। रेट वगैरह है थोड़ा की मूड 63,000 रुपये लगा छोटी गाय का, तो 60,000 की जगह डन हो गई। मतलब अगे किसी ने दवा रहा मैं, किसी की गाय हैगी तो उन्हें को मतलब अगे किसी ने लैके दे रहे हैं। एक है वड्डी गाय है जी, बुढ़ी गाय इनकी उम्र जी काफ़ी ज़्यादा सून वाली माशाल्लाह, 4था-5वां महीना ना। नस्ल इनकी अच्छी, लेकिन बुढ़ी काफ़ी ज़्यादा है। तेरी कैर हम जनाब कज़न आ रहे थोड़ी देर घर बैठ के फिर वापस निकले अपने पिंड जी। गांव वगैरह जी डन हो रही, तो थोड़ी देर हो जाएगी, फिर निकलता जनाब 37 जी। दोस्तों काफ़ी अंधेरा हो गया, तो घर आज मैं नहीं गया, जिस तरह तुम देख रहे हो अंधेरा काफ़ी हो चुका है जी। तो मैं आधे कज़न आ गया इसी काम जनाब,
तो उधरों हुण आया तो इसलिए जो ना घर पहुँचे नहीं गया, काफ़ी लेट हो गया, अंधेरा हो गया, शाम हो गई। सफ़र जो है 15-20 किलोमीटर, इसलिए वापस नहीं गया जनाब। तो जी गाय वगैरह का हैगा सी, उनका सौदा वगैरह हो गया जनाब। गाय जी लै गए अगले जिन्हें देगी सी। तो इतने से छोटे व्लॉग का करना जनाब एंड। उम्मीद करना साढ़ा अज का व्लॉग अच्छा लगे। अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी कर दो, तो बैल आइकन प्रेस कर दो ताकि साड़ी नवी आने वाली वीडियो तुहाडे दोस्तों तक पहुँच सके। सानू दी इजाजत मिलदा कि नवे व्लॉग। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब लाजमी कर दो। बाय।